खांसी 3 प्रकार की होती है: सूखी खांसी, काली खांसी और कफ खांसी। खांसी आने पर मुंह से खों खों की आवाज आती है। सूखी खांसी में रोगी खांसने से बेहाल हो जाता है, लेकिन बलगम वाली खांसी में कफ बाहर निकलता है। यहां जो घरेलू नुस्खे दिए जा रहे हैं वह तीनों प्रकार की खांसी के लिए हैं। अदरक के टुकड़ों को नमक लगाकर चूसते रहने से खांसी में आराम मिलता है। काली खांसी में 2 रत्ती शोधित हींग चाटने पर आराम मिलता है। लौंग को पीसकर आग पर भून लें तथा शहद में मिलाकर चाटे। 7. 8 काली मिर्च का पाउडर 2 चम्मच शहद में मिलाकर दिन में 3-4 बार चाटें। थोड़ी सी हल्दी और 1 चुटकी नमक सादे पानी में मिलाकर पिएं।